भाई लोग यही है अपना पुराना वाला टायर, एकदम ख़त्म हो चुका है। आप देख सकते हैं इसके ग्रिप वगैरह पूरे आउट हो चुका है। तो आप भी लगा सकते हैं ऐसा वाला टायर। मैंने एक लगाया अभी फ़िलहाल, मेरे को एक की ज़रूरत थी, तो आप भी लगा सकते हो। ये देख सकते हैं आप, ओम फॉर ओमनी लिखा है इसके ऊपर। ओमनी के लिए स्पेशल ये भरा जाता है टायर अपना। तो भाई अपन आ चुके हैं एमआरएफ के शोरूम में। आप देख सकते हो एमआरएफ का शोरूम ये है, और अपन चल रहे हैं अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब कर दे, और साइड का बेल घंटा दबाना ना भूले। देख सकते हैं इतने सारे टायर पड़े इधर। तो देख सकते हैं अभी ट्रैक पे ये कार वाला टायर है, देख सकते हैं आप। पुराना वाला टायर निकाल रहे हैं और उसमें नया लगा रहे हैं, पर वो रोई काम में आने वाली अपने। तो भाई लोग यही है वो टायर जिसको मैंने ज़्यादा से ज़्यादा पंचर बनाया था। अभी देखो इसकी हालत बहुत बुरी हो चुकी है। अब देखते हैं नया टायर की तरफ। ये वाला है अपना नया टायर। भैया इसकी प्राइस बता दो एक बार। 2450। तो भैया बोल रहे हैं 2450 का टायर है, बोल रहे हैं अभी वो फिटिंग कर रहे हैं। देख सकते हैं आप, इस पर ओमनी का स्टिकर भी लगा है, स्पेशल ओमनी के लिए है, और नई ग्रिप वाला टायर है। तो भाई लोग अपना टायर फिट हो रहा है। तो भैया इसमें सादा नाइट्रोजन भरता है या फिर सादी वाली एयर भरती है? दोनों का मिक्सचर भरता है बोल रहे। ये देख सकते हैं आप, ओम फॉर ओमनी लिखा है इसके ऊपर। ओमनी के लिए स्पेशल ये भरा जाता है टायर अपना। बैलेंसिंग करना है क्या? क्या रहता है भैया बैलेंसिंग मतलब? चक्की का होगा। तो भैया अभी बैलेंसिंग कर रहे हैं। देख सकते हैं आप, उनका कंप्यूटर ऑन हो गया है, वो कंप्यूटर से मैच कर कर बैलेंसिंग करने वाले हैं अभी।
अपना टायर बैलेंस हो चुका है अभी फुल्ली। और फिटिंग प्रोसेस शुरू करते हैं। भैया ये पानी क्यों डाल रहे हैं? चेक कर रहे क्या पंचर? तो टायर में कुछ प्रॉब्लम वगैरह है या नहीं, इसलिए भैया अभी पानी डाल के चेक कर रहे हैं उसको अच्छे तरीके से। फिलहाल के लिए अपने को एक की ज़रूरत थी, इसलिए अपन ने एक टायर लगा लिए। और आपने देख के लिया होगा स्टिकर पे ओमनी के लिए भी लिखा था, तो इस ओमनी के लिए रहता है। तो देख सकते हैं इसके ग्रिप वगैरह। तो भाई ये अभी कबाड़ के जाने लायक है सिर्फ। तो बैलेंसिंग करना ज़रूरी रहता अंकल, फिर वाइब्रेशन नहीं होता अपनी गाड़ी का, है ना। कितना हो गया अपना? तो अपन ने एक टायर लगाया अभी, तो बैलेंसिंग कर कर पूरा जो उसकी कॉस्ट वगैरह है वो अभी बता रहे अंकल। तो 2450 का अपना टायर हुआ था, और इसमें 30 रुपये बैलेंसिंग लगा कर, हाँ 2480 का टायर हो गया बोल रहे हो पूरा फिटिंग के साथ। हाँ तो ये वाला अभी गारंटी वाला बोल रहे हैं। और ये पूरा टायर कितने का बोला था आपने, फिर से एक बार बताइए? 2450 का, और वो बैलेंसिंग के साथ फिट करके 2480 का पड़ा है मुझे। और ये वारंटी का बता दो सर, गारंटी का। नंबर है, ये नंबर है, और ये आपने बोला ना तार वगैरह अगर छोड़ दिए तो उसके साथ रहता है। ठीक है अंकल, थैंक यू।